जैन साहब, जैन साहब, देखो ये अफसर अफसर है या अफसरा है? अफसरा है। अफसरा है। वाओ, सो कहते सेंटे हुआ है ना? फिर ये भी ले लो सर। We have Mr. George with us and he will brief us about 2 minutes proceedings. So today we are celebrating this annual sports day of Army Public School Udhampur, and it's a matter of great honor and pride that today, despite the weather conditions, the school has decided to go ahead with the annual sports day celebration. We're going to have all the track and field events, although the ground is a bit wet, but we are going to sprinkle some sawdust on it so that the track dries up. But we are going to continue any which ways, and we are going to have a good day. We are looking forward to good day celebration. And at the same time, we have Manjeet sir, Mr. Manjeet, the sports teacher. How are you? Fine, sir. What do you want to ask me? I want to ask you. You must have prepared so hard for this day. This is my first of all. This is my job to prepare all of this before going for an event, because I am an event manager. So. This is a privilege for me in this institution to follow up all these things. So along with us we have Rajesh Yadav, Hitesh, will be taking your camera, and you again see NCC officers is again, you know, she will be in charge of NCC. Yeah. Okay, so this is our ground all set, the markings done, the markings done, and this will be a trophy, sir. Yeah, these are the two trophies which are... Okay, so these are trophies which... And this is the trophy for best in sports. Basically, the motive of this trophy is to circulate the information among the students, because this is... Which house performed best in sports. And in the memory of... In the memory of... Shatruji. Major Shatrujit Kotwal. Kotwal. It's a matter... Kirti Chakrit Sri Jat. Yes. And from class 11, Avni and Manya. He was a student of APS Udhampur. Okay, so he was a student of our school. Yeah. He was alumni of APS Udhampur. So, thanks a lot, Mr. Manjeet. Thank you, Mr. Suraj. And these were the medals for the winners of athletic events that would be conducted today for sports. And there's a Udan is written here. Udan. What is Udan? Udan means children should know. Like this. Okay, that's the theme of our sport. Yeah, fly high, sky high, yeah, na? Yeah. The student should reach so high. Yeah. Okay, so Gurmeet sir is here. So Gurmeet sir is HOD of... Yeah, HOD of our sports department. And yeah, all these events, you know, jitne bhi events karte hain, Gurmeet sir, saalon ki mehnat hoti hai na? म्यूजिक सर अरुण सर इज देयर, माय बेस्ट फ्रेंड अरुण सर. अरुण सर, अरुण सर, ये आपका बैंड है. देखो कुछ आ रहा है हमारे पास. हेलो सर, हेलो. दिस इज अ बैंड है ना, कुछ प्ले कर लेंगे थोड़ी देर के लिए मेरे लिए, ऐसे हल्का सा एक हल्का सा. क्यों फुल प्ले करेंगे? स्टार्ट करेंगे है ना. तो देखते हैं जरा अरुण सर ने क्या बच्चों को गाइड किया हुआ है, क्या सिखाया हुआ है. हमने मार्च पास बच्चों को सिखाया है कि मार्च पास बैंड कैसे बजाया जाता है. ड्रमर कौन है? ड्रमर आदित्य. अमन. दो ड्रमर हैं. यस सर. और यहाँ पे कैसियो में कौन बैठा हुआ है? लक्ष्मी. गिटारिस्ट कौन है? और श्रेया. और आप क्या बजा रहे हैं? Piano. And what's you? Uncle, this is Congo, and I am Abhyudit Kashyap. Abhinav. Abhyudit. Abhyudit Kashyap. Okay. So let us start. Now start playing. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, start. We'll be right back.
ये सारी आर्ट कला जो है, ये फनकार हमारे यहाँ के दीज आर फनकार. थैंक यू सो मच. है ना, ये जितना भी यहाँ पे आप देखता है आपको जो भी डेकोरेशन हैं, क्रिएटिविटी है, बहुत ही क्रिएटिव है. रोहित को पता है, रोहित आर्ट मशहूर है ना. हाँ सर, हाँ. स्कूल में स्पोर्ट्स डे सेलिब्रेट हो रहा है तो उसी के उपलक्ष्य पे बैचेस लगाए जा रहे हैं. हमारी सविता मैम टैलेंटेड. हाँ बिल्कुल, ये लगाते हुए मैम के वो एक मुझे गुरु जो है, आदर्श गुरु वो भी पहुंचे नहीं है ना, थोड़े बिजी है आज यहाँ पे. सर आप क्या लेके घूम रहे हैं? सर ये रिफ्रेशमेंट के लिए लिस्ट है. अच्छा, बच्चों को रिफ्रेशमेंट दी जाएगी, खाने को मिलेगा. बिल्कुल सर, खाने को मिलेगा, भूखा पेट नहीं रखा जाएगा भाई किसी को. ओके. और यहाँ पे मेडल टीम जो है ना, तैयारी करते हुए पूरी. मैम ये आप भी मेडल टीम में ना? नहीं, हम भी हैं इसी टीम. वाह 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 मैम, नाम वहाँ चमकता हुआ नजर आएगा आपको वहाँ. और मैम तो शायद आई थी डांस वगैरह. नहीं नहीं, कोऑर्डिनेट कर रहे हैं. ठीक ठीक. और अगर कोई बीमार हो जाए तो हमारे पास फर्स्ट एड पूरा पड़ा हुआ है ना. और मैम तो हमेशा अलर्ट रहती है अपने बिल्कुल सामान लेकर है ना. तो चलो अब हम मिलते हैं बाद में, जरा इवेंट शुरू होता है उसके बाद कुछ मोमेंट. तो यहाँ पर बोरा सर हैं. बोरा सर हमेशा सजग, हमेशा सजग हमेशा रहते हैं. और पूरी तैयारी सर? कौन सर? हाउस इंचार्ज. ऑलवेज रेडी. हाउस इंचार्ज सर? कौन सा हाउस सर? ब्यास हाउस सर. ब्यास हाउस सर, ब्यास लंबी है, चिनाब लंबी है, या फिर सतलुज या रावी? सर ये भावना की बात है. भावना की बात है, जिसके अंदर भावना लंबी है वो जिंदगी में हमेशा. तो अभी इस बार किसकी सबसे ज्यादा लंबाई रहेगी, कौन सा हाउस? वो आपको अभी दिखाई दे जाएगा. अच्छा अच्छा, काफी तैयारी है ना. कॉन्फिडेंट होगा काफी. हाँ हाउस कैप्टन, क्या तैयारी आप लोग की? सर अभी तो अच्छी चल रही है. विच हाउस? हाँ लेकिन लग तो अच्छा रहा है, बिल्कुल स्टेट खड़े है ना. तैयारी है भाई? सो प्रिपरेशन होते हुए बहुत बढ़िया प्रिपरेशन भाई. शाबाश शाबाश. खड़े खड़े कदम दान शुरू करेगा, शुरू कर. सो ताम झाम तैयारियां सारी चल रही हैं. इसी बीच में थोड़ा सा हम ब्रेक लेते हुए आगे बढ़ते हैं. और अब कोशिश करते हैं कि इसके बाद पूरी इवेंट जो होगी उसके ग्लिम्पसेस जितने भी हम देख पाएंगे या कैप्चर कर पाएंगे उसको हम लोग जो है. हाँ जी हेलो. प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब. तो सारी इवेंट्स को कैप्चर करने की कोशिश करेंगे. बच्चों में बड़ा जोश है, बच्चों बड़े खुशी है. स्कूल का एनुअल डे हमेशा बहुत ही बढ़िया रहता है बच्चों के लिए, हमेशा यादगार मेमोरेबल रहता है. हाँ जी उमर, क्या हो गया? क्लासेस बाहर घूम रहे हो? यस सर. हाँ क्यों? ओके सो लेट अस, आप जितने भी इवेंट कैप्चर करोगे वो खत्म नहीं होने वाली है, क्योंकि बच्चों के साथ जाके आप कभी चुप नहीं रह सकते, क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा सामने आना चाहते हैं. गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग. और शिक्षा विज्ञानी आप हमारे परमवीर प्रिंसिपल सर, वाइस प्रिंसिपल मैम, टीचर्स एंड माय डियर स्टूडेंट्स, तालियां बजती रहनी चाहिए, जोश बढ़ते रहना चाहिए. सभी जोरदार तालियों से स्वागत करें हमारे चीफ गेस्ट मिस्टर प्रिंसिपल संजीव कुमार और उनके साथ मौजूद मिसेस रीना शर्मा, हमारी वाइस प्रिंसिपल मैम, और मिसेस वंदना कक्कर जूनियर विंग की हेडमिस्ट्रेस. Sneha Sharma, Vice Sports Captain of the school, who will be running with the sports game in final hand. स्नेहा ने अपने हाथ में मसाल को ऊंचा रखा है और वे तेज गति से आगे बढ़ती हुई दूसरी धावक की ओर. तालियां बजती रहनी चाहिए. And the fourth plane has finally been lit. So, the
dream of peace and harmony is now the ugly character of yours. Now I will request Ms. Simaleen Kaur to take the sports oath. बस अभी हमारा स्पोर्ट्स डे स्टार्ट होने वाला सर। Inclusion and equality. Together we stand. In solidarity. And commit ourselves to sports. Jai Shri Ram. श्रीमान परेड शुरू करने की अनुमति चाहता हूँ। अनुमति है। जय श्रीमान। थैंक यू। आईना आवाज है या आवाज है, प्रतिभा का जहां होता सम्मान है, खेल और खिलाड़ियों का संगम है, एक नई सोच का आगमन है, करते हम अपने कार्यक्रम की शुरुआत है। Let us march past the flag of the past, saluting our achievements, pondering over our mistakes and thinking of the lessons for the way forward as we march forward to a great tomorrow. खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर शक्ति से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे कि बता तेरी हस्ती।
ये था टैलेंट का, काफ़ी चला गया था, रिदम का, कोऑर्डिनेशन था। अब मेरे पीछे बच्चे तैयार हो चुके हैं स्पोर्ट्स इवेंट्स के लिए। अब यहाँ पे स्पोर्ट्स के बच्चे ही छोटे वाले नहीं नहीं ये जी हाँ जी नहीं है हमारी है। हाँ ये क्या, अच्छा ये क्या क्या गेम्स हो रही है बता। सर ये लेमन रेस है, पीछे स्किपिंग है, फिर फ्रॉक है, फिर कैप वाली है। अच्छा कैप वाली है ना। सो राउंड हो चुकी है, लेमन गिर गया एक का। अरे जाओ जाओ आगे लेके जाओ, आप जा सकते हो। और अभी होने वाली है इवेंट रोप क्या है? फ्रॉग रेस चल रही है। जहाँ सूरज है वही प्रकाश है, और जहाँ प्रकाश है वही विकास है, अन्यथा अंधकार में तो सत्यानाश है। कौन सी है? बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। बैक धर्म आंदोलन, ये अपने बैक धर्म आंदोलन। बहुत खूब। सर इन बच्चों को देखकर मुझे भी अपने बचपन याद आ रहा है, मेरा मन कर रहा है मैं भी एक लंगड़ी टांग वाली रेस कर दूं। वैसे तो मैं बोरी वाली किया था एक बार, मैंने लेमन वाला किया था, आता मैं हमेशा थर्ड ही था, पता नहीं। आपने जो है किसी भी प्रतियोगिता में भाग लेना ही अपने आप में बड़ी बात है। आपने किसी में भी जो गर्दा उड़ाया ना मैदान में, वो गर्दा अभी तक नीचे ही नहीं आया। बात यह अभी तक नीचे ही नहीं आया गर्दा। किस कहाँ लगे हैं गुफ्तगू में, आप किस चर्चा में लगे हैं? हम भी एंजॉय कर रहे हैं स्पोर्ट्स डे का, चर्चा कर रहे हैं कि स्पोर्ट्स डे कितने अच्छे से हो रहा है और बहुत मजा आ रहा है, बच्चे भी पार्टिसिपेट कर रहे हैं, टीचर्स खासकर हमारे बहुत ऐसे इवेंट होते रहने चाहिए ना, होते रहने चाहिए। सर पूरी तैयारी के साथ है, ट्रैक सूट लेकर दबा देंगे इनको अब। बिल्कुल खेती मैम पूरे प्रश्न साथ है ना, मार्शल आर्ट टीम पीछे खड़ी है करती है ना डिफेंस के लिए। बिल्कुल आप जैसे, अरे बॉक्सर भी रखा हमने साथ में, मतलब केती मैम ने बॉक्सर भी रखा हुआ है। ये देखो मैम केती मैम का डिफेंस, पूरा बॉक्सर से टीम के साथ खड़ी हैं।
What an amazing show presented by boxers and martial artists. I request the audience to match their enthusiasm level. If you want something you never had, you have to do something you have never done. Never underestimate yourself. ऑडियंस आपसे रिक्वेस्ट है कृपया करके तालियां बजाएं उनका स्वागत करें। दोस्तों का हौसला बढ़ाए, तालियां जोर जोर से बजाएं। तेरह चौदह पंद्रह सोलह तालियों का उठा लो शोला। वो बताइए बॉक्सिंग सर हमारे जगह मेडल है ये हमारे और ये डिस्ट्रिक्ट स्टेट लेवल खेलेंगे लड़के हमारे जिस हिसाब से इनकी प्रैक्टिस दिख रही है और बॉडी लैंग्वेज दिख रही है ना ये निकालेंगे पोजीशन लड़के ये नेशनल भी जा सकते हैं हाँ अभी तो छोटे हैं यार बड़े होंगे तो जाएंगे हम तो रिहर्सल बिजी It has been rightly quoted by Michael Jordan. Obstacles don't have to stop you. If you run into a wall, don't turn around and figure out how you climb it. Go through it and... जॉर्ज सर बड़े चिंतित मुद्रा में बस सर सर हम कोऑर्डिनेट कर रहे हैं जस्ट ट्राइंग टू कोऑर्डिनेट द शो ट्राइंग टू वर्क अपॉन द ब्रीफ्स एंड लैप्सेस जो बीच में हो रहे हैं मिला नहीं कोऑर्डिनेट करने के लिए बट व्हाट ऑफ अ लिटिल टाइम वी आर वी ट्राइड अ बेस्ट ऑफ द चिल्ड्रन हैव पुट अप अ गुड शो वी आर प्राउड ऑफ देम नाउ यू कैन सी ऑल आर लुकिंग लाइक लॉयर्स गुड कमेंटेटर है अनमोल शर्मा एंड रेनू तालियां ठोकने के लिए नंबर राके तालियां ठोकने के लिए नवजोत सिंह सिद्धू को थोड़ी बुलाएंगे हमारा ही छात्र स्कूल में तालियां बजाएंगे Because till yesterday evening, we were not sure whether we are going to have the sports day or not. You might have heard about one event in the track and field, that is the steeplechase, which used to have many hurdles, and then the athlete wins finally crossing all those hurdles. So what I feel as a principal, sports day also was facing many hurdles prior to COVID, then during COVID, and after COVID also when we decided to have this event, then many administrative issues started coming and yesterday I got a feel and the entire teacher was also worried so whether we are going to continue the sports day today or not aur maine sab upar wale mein chhod diya tha and I was having that confidence when my students and teachers they are working hard for the event bhagwan bhi hame fir rok nahi sakta us cheez ke liye aur wahi tabiyat se maine patthar uthane ki koshish ki shayad aap logo ne wo cheer karne wala jo kahawat hai wo aaj event karke pura kiya So three cheers first of all for conducting this event after all our situations.
As you know, to conduct any event of such nature, it requires a teamwork. And I must thank each and every student, first of all, for participating in the event. Whether winning and losing is always a part of these type of events. Whenever you are participating in any sports, in any competition, either you will lose or you will win. There are only two sides. But when you participate, you show that particular spirit. And as a school, the platform is to build that spirit. So I must appreciate each and every student who participated today in the event. Not only what we have seen today, the screening was going on for last many weeks. And I know, I came to know each and every student from each every class, they participated in all events. So again, you can have three cheers for yourself that you participated and you show that particular team spirit or the sportsman spirit. I must tell you one thing, Bete, whenever you participate in any this type of event, the finishing is should be the main task. Whether you are going to get the fourth position also, beech mein se chhodna nahi hai. Ye ek seat leke jana hai se school se, ki whenever I am participating in any of the track and field or any activities, even if I am coming last, then also I have to finish the task. That is very important. We can't leave the task in between. आप यहाँ तक आए हो, just imagine आपकी कितनी स्क्रीनिंग हुई है और स्क्रीनिंग के बाद इफ यू आर एट फोर्थ पोजिशन ऑल्सो यू डिजर्व दैट क्रेडिट. व्हाई यू आर आई विल से यू आर गोइंग बिहाइंड फॉर दैट कि नहीं मैं हार गया, मैंने सब कुछ गवा दिया है, देन आई एम लिविंग इन बिटवीन द रेस. नो, इट शुड नॉट हैपन. दैट इज द ट्रू स्पोर्ट्समैन स्पिरिट. सो दैट शुड नॉट गो अवे फ्रॉम यू. सो आई मस्ट थैंक फर्स्ट ऑफ ऑल द पार्टिसिपेंट्स, द स्टूडेंट्स एंड द एंटायर टीम ऑफ टीचर्स, स्टार्टिंग फ्रॉम the coordination part. You know how much coordination is required to have the finished product, and the way they have done it is, I can say, इसमें कोई दो मत नहीं है. The best was has been shown today. So all those teachers who are behind the scene, I must give big thanks from my side and from the school management side. All sports teachers who continuously were doing the screening and all, and finally they concluded the event. So credit goes to all sports teachers. The teachers who done the decoration, again they deserve a round of applause that we are finding. So So finally annual day sports day has come to an end. I think बहुत लंबा ब्लॉग हो गया है, बहुत मज़ा आया है. बहुत सारी इवेंट्स को मैं कवर नहीं कर पाया क्योंकि इवेंट्स बहुत ज़्यादा थी, मगर ये साझा ये कह थी. तो देखिए मेरे ऐसे बच्चे हैं, खुश हैं आप लोग? आपकी डेट शीट आ चुकी बोर्ड की, तारी पूरी हो चुकी है ना? तो ठीक है, तो उसके साथ में अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा. जय हिंद, जय भारत.